आज हम सीखेंगे 5 स्वर के बारे में, उनके नाम और 5 स्वर की आवाज़। स्वर को इंग्लिश में वोवेल्स बोलते हैं। वोवेल्स 5 होते हैं, ए, ई, आई, ओ, यू। ये जो वोवेल्स है ए, ई, आई, ओ, यू, ये हीरो भी है और विलन्स भी है। हीरो इसलिए है, बिना इनके कोई भी शब्द नहीं बनता है, हर शब्द में इनके साउंड होते ही हैं। और विलन इसलिए एक से अधिक आवाज़ होती है। एक से अधिक आवाज़ होने की वजह से हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि किसमें कौन सा साउंड है। साउंड ए के बहुत सारे हैं, ई के भी हैं, आई, ओ, यू के भी, तो ये हमें विलन भी बना देते हैं। सबसे पहले हम पढ़ते हैं ए। वोवेल्स ए का जो साउंड होता है ए एंड ए, पहली आवाज। का, आ, यहाँ पे ए का साउंड आ, दूसरी आवाज। तीसरी आवाज बॉल, ए का साउंड ओ, तीसरी आवाज। लेडी, यहाँ पे ए का साउंड है ए, ये हमारी चौथी आवाज। यानी कि ए के कितने साउंड हो गए? ए, ओ, आ, ए। फिर हम पढ़ेंगे सेकंड वोवेल। सेकंड वोवेल से हमारा ई की पहली आवाज होती है ए, एग। दूसरी आवाज आ, पर्क। यहाँ पे ई का साउंड है आ, ई। जीरो, ई का साउंड ई। थर्ड वोवेल्स आई की पहली आवाज ई, इंक। आई का दूसरी आवाज आ, बर्ड। यहाँ पे आई का साउंड आ। आइडिया, यहाँ पे आई का साउंड आई, आइडिया। 1 2 3 ई, आ, आई। नाउ फोर्थ वोवेल्स ओ ऑरेंज। ओ का साउंड ओ वर्ड। ओ का साउंड आ। रोल, ओ का साउंड ओ। काउ, ओ का साउंड आ। यू, अम्ब्रेला, यू का साउंड आ। यू, पुल, यू का साउंड ऊ, यू का साउंड ऊ। यू का साउंड यू, यूनिट।